सत श्री अकाल दोस्तों, मैं कुलवंत सिंह गगड़पुरी ते तुसी वेख रहे हो जमी टीवी। दोस्तों असी अज पिंड पसमड़ा विखे पहुंचे हुए जो हल्का सनौर विच पैंदा है, ते इत्थे मैंबर पार्लीमेंट पटियाला श्रीमती प्रनीत कौर ने एक बिजली दे ग्रिड का उद्घाटन किया आ, ते उन्हां दे नाल गलबात करांगे उन्हां दे संस्थी हल्के पटियाले बारे, ते खास करके हल्का सनौर बारे। हल्का सनौर विच हुण तक की विकास होया, ते लोकां दीआं की समस्यावां ने, की काम होने वाले ने, ते आओ गलबात करते हैं श्रीमती प्रनीत कौर दे नाल। सनौर हल्के दा दौरा सीगा ते की प्रोग्राम सीगा? अज शुरुआत असी कीती सपेड़े पिंड तों, जिथे जिहड़े दो किसानां दे लाभ सिंह जी और गुरमीत जी शहीद होए सी, उन्हां दी याद दे विच कम्यूनिटी सेंटर सीएम साहब ने पैसे दे के बनवाया, उहदा उद्घाटन सी। उस दे बाद साडे वाइस चेयरमैन ब्लॉक समिति अमन जी गुजर गए थी, उन्हां दी थां ते साडे ब्लॉक के प्रधान गुरमीत बिट्टू जी नूं असी बिठाया कि वह कम सांभण। उस दे बाद इत्थे ग्रिड शुरू करवाई सी, अज उहदी पूर्ति होई है और उस दे लई उद्घाटन लई असी आए हैं। 4 करोड़ की लागत के नाल 31 पिंडां नूं सहूलतां मिलणगियां और लोड पुनर हेड़ी वगैरह तो घटूगा, और ये नाल आस है कि लोग अपने होर कम काज भी कर सकन, जेड़ा इस इलाके नूं होर तरक्की दे उत्ते लैके जाऊगा। ये पसमड़े वाला जेड़ा किन्ने के वी दा इह है? 66 केवी दा। 66 ये भी सुनया जा रहा है कि रोशनपुर दे विच भी तुसी ग्रिड बना रहे हो? हाँ जी, बना रहे हैं। उहदा हुण टेंडर लगाता इन्होंने, लाइन पै गई है और वो भी दिसंबर 4 महीनों के अंदर वो तैयार हो जाएगा। हल्का सनौर का काफ़ी विकास होया, लेकिन लोगों की जी समस्या इतने खास करके पानी की समस्या पिंडों के कई पिंड जाके देखा कि उत्थे पीने वाला पानी नहीं है और वाटर ट्रीटमेंट जो प्लांट है विचे रुके पे। चलो यदा मैं ख्याल रखूँगी, टेकअप वैसे टेकअप किया होया। देखो ये साडा कम भी हैगा कि पीन वाला पानी जरूर असी अच्छा दे रहे हैं। ये जेड़ा घग्गर दा पानी है पोल्यूटेड हो रहा, घग्गर जेड़ा बहुत बड़ा नुकसान कर रहा है इस मामले दे विच। बेड पार्स लाके जी असी देखो ये मैं पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड नूं एदा एक बारी फिर फ्लैग करूँगी कि जिथों पोल्यूटेंट सारे ने उन्हां ते सख्ती दे नाल ये कार्रवाई कर। ਜਿਹੜਾ ਗਿਫਟ ਦਿੱਤਾ ਕੋਈ ਵੀ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਮਹਾਰਾਣੀ ਪ੍ਰਨੀਤ ਕੌਰ ਨੇ ਰਹਿਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ, ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੋਂ 2 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰ ਹੈ ਮਹਾਰਾਣੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰ ਵਾਲਾ ਪੁਲ, ਕਰੀਬ 12 ਕਰੋੜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਹੈ, ਅੱਧਾ ਬਣ ਕੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਦੁਬਾਰਾ ਉਹਦਾ ਫਿਰ ਟੈਂਡਰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਔਰ ਇੱਥੋਂ ਦੂਧਨ ਤਹਿਸੀਲ ਨੂੰ ਜੋੜੂਗਾ ਉਹ, ਔਰ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਸਾਡੇ 25-30 ਪਿੰਡਾਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਸਖਾਲਾ ਰਸਤਾ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਮਹਾਰਾਣੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਅਸਾਂ ਵੀ ਸਾਰਾ ਜਾਣਾ ਇੱਥੋਂ ਪੁਲ ਤੋਂ ਲੰਘਣਾ, ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਦੂਧਨ ਤੋਂ 1 ਕਿਲੋਮੀਟਰ 1.5 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੇ ਪੁਲ ਹੈ, ਉਹ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰ ਵਾਸਤੇ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਸਗਾ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਰਹਿਣ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰ ਪਿੰਡ ਹੈ, ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਣੀ ਰਹੂਗਾ ਔਰ ਬੜੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਆਈਆਂ ਔਰ ਗਈਆਂ, ਵਾਅਦੇ ਹੁੰਦੇ ਰਹੇ ਔਰ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵਾਲੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਪੈਪ ਸੁੱਟ ਕੇ ਵੋਟਾਂ ਬਟੋਰ ਗਏ ਸੀ ਉਸ ਟਾਈਮ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਨਕਸ਼ਾ ਲੰਘਿਆ ਤਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਚੱਕ ਕੇ ਲੈ ਗਏ ਪਾਈਪਾਂ ਵੀ, ਅੱਜ ਉਹ ਪੁਲ ਸਾਡਾ ਨੇੜੇ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਮਹਾਰਾਣੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਚਾਰਾਜੋਈ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿੱਤਾ। ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਹਾਰਾਣੀ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਹਲਕੇ ਸਮੁੱਚੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਹਲਕੇ ਸਰੋਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਹੋਇਆ, ਐਵੇਂ ਮਿਹਰ ਭਰਿਆ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਣ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਣੀ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ 4.5 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਮਹਾਰਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ, ਇਸ ਹਲਕੇ 'ਚ ਆਉਣ ਨੂੰ ਜੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦਾ, ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਟੁੱਟ ਗਈਆਂ, ਸੜਕਾਂ ਲਿੰਕ ਦਾ ਇੰਨਾ ਮਾੜਾ ਹਾਲ ਸੀ, ਅੱਜ ਸਾਰੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀ ਬਦੌਲਤ ਬਣ ਕੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਇਹ ਗ੍ਰਿਡ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜਾ ਨੇ ਸ਼ਿਵਲ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ। ਪਾਂਡਵ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਇੱਥੇ ਆਈ ਹੈ, ਸਰਾਓ ਸਾਹਿਬ ਖੁਦ ਚੀਫ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਲੇ ਵੀਰ ਮੇਰੇ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ, ਮੈਂ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕੀਮਤੀ ਸਮਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਮਹਾਰਾਣੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਨੇ। ਔਰ ਮੈਂ ਬੜੇ ਅਦਬ ਤੇ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਹਰਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਹੈਰੀਮਾਨ ਜੋ ਸਾਡੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਮੁੱਖ ਸੇਵਾਦਾਰ ਨੇ ਮੇਰੇ ਵੱਡੇ ਵੀਰ, ਉਹ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਆਵਾਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਮੈਂ ਧੱਕਾ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ, ਸਿਰਫ 2 ਮਿੰਟ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ
फतेह बुलाएंगे मान साहब जी। इंद्रपाल सिंह हरिवाल जिंदाबाद। बहुत ही सत्कारयोग साडे मेंबर पार्लियामेंट महाराणी प्रदीप कौर जी, साडे बिजली बोर्ड के डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन मिस्टर पांडव जी, साडे चीफ इंजीनियर मिस्टर सरावत जी और साडे एक्शन साहब चैल साहब और साडे ईश्वरी बत्ता जी, काकड़ा जी, निक्की मार जी, सारे ही इस नगर के सरपंच साहब लाल जी और पंडित जी और सारे ही वक् वक् पिंडा तो मेहौन तो आए सारे साडे लाली जी साडे ब्लॉक समिति मैंबर साडे सरपंच साहब। अज बड़ा अच्छा दिन है कि एदा नींह पत्थर दो साल पहला रखा गया सी और ये अज मुकम्मल होके 31 पिंडा नू सप्लाई दे रहे हैं। इहदे नाल दूजे जिहड़े साडे ग्रिड दे उहनां ते भी लोड घटदा है और आपां जो किसान अपनी खेती करदे आ उहदे नाल दूजे भी जिहड़े आपां कोई काम करना चाहुंदे आ कोई स्मॉल स्केल इंडस्ट्री दा होर ਉਹ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਗ੍ਰਿਡ ਤੋਂ ਲਾਈਟ ਦੀ ਬੜੀ ਆਪਣੀ ਮਦਦ ਮਿਲੇਗੀ। ਮੈਥੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੋਲਦੇ ਕਾਕੜਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸਾਢੇ ਚਾਰ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਹਲਕੇ 'ਚ ਕੀ ਕੁਛ ਹੋਇਆ। ਮਹਾਰਾਣੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਅਤੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਪਾਸੋਂ ਬਹਾਦਰਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਤੁਰ ਪਓ ਉਹ 10 ਪਿੰਡਾਂ ਨੂੰ 5 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ 50 ਕਰੋੜ ਦਾ ਸੀਵਰੇਜ ਦਿੱਤਾ ਬਹਾਦਰਗੜ੍ਹ, 70 ਪਿੰਡਾਂ ਨੂੰ 1-1 ਕਰੋੜ ਵਾਲਾ ਪੀਣ ਵਾਲਾ ਪਾਣੀ ਨਹਿਰੀ 70 ਪਿੰਡਾਂ ਨੂੰ, ਔਰ 4 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਸਨੌਰ ਦੇ ਸੀਵਰੇਜ ਲਈ 60 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ, ਪੁੰਨਰ ਰੇੜੀ ਦਾ ਸੀਵਰੇਜ ਬਣਾਇਆ, ਦੇਵੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਸੀਵਰੇਜ ਪਾਇਆ, ਬਲਵੇੜੇ ਵਾਸਤੇ 1 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਮਹਾਰਾਣੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਹੁਣ ਸੀਵਰੇਜ ਲਈ ਦਿੱਤਾ। ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਅੱਜ ਜੁਲਕਾਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਜਿੰਨੇ ਪਿੰਡ ਨੇ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡਾਂ ਨੇ ਸੀਵਰੇਜ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰ ਲਿਆ ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਪੁੱਲ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਜੁਲਕਾ ਬਿੰਜਲ ਸੜਕ ਤੇ ਦੇਖੋ 9-9 ਪੁੱਲ ਬਣ ਗਏ 9-9 ਪੁੱਲ। ਅਸੀਂ 75-75 ਲੱਖ ਦੇ ਪੁੱਲ ਮਹਾਰਾਣੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਗਾਵਾ ਬਣਾਇਆ, ਭਟੇੜੀ ਜੁਲਕਾ ਉੱਥੇ ਦੌਣ ਕਲਾ ਬਣਾਇਆ, ਰਸੂਲਪੁਰ ਜੋੜੇ ਬਣਾਇਆ, ਗੰਗਰੋਲੇ ਬਣਾਇਆ, ਹੁਣ 9 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦੀਆਂ ਫਿਰਨੀਆਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੀਆਂ ਔਰ ਨਾਲ ਸਾਡੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਲਿੰਕ ਰੋਡਸ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ। 18 ਕਰੋੜ ਦੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਅਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਹੁਣ ਆਇਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਰਿਪੇਅਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ। ਚੌਥੇ ਫੇਜ਼ ਦੀ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰ ਵਾਲਾ ਪੁੱਲ 10 ਕਰੋੜ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦਸੰਬਰ ਤੱਕ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਰੋਸ਼ਨਪੁਰ ਵਾਲਾ ਗ੍ਰਿਡ ਉਹਦੇ ਵੀ 31-12 ਅਸੀਂ ਲਾਸਟ ਡੇਟ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਨੰਦਗੜ੍ਹ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਫਿਰਨੀ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਇਹ ਮੰਗਦੇ ਸੀ ਬਹੁਤ। ਸਾਡੀ ਉਲਟਪੁਰ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਸਿਵਰ ਹੋ ਗਈ ਮੰਗਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਫਿਰਨੀ ਆ ਗਈ। ਆਹ ਹਸਨਪੁਰ ਕਮੋ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਸਰਪੰਚਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਫਿਰਨੀ ਦੇ ਪੈਸੇ ਆ ਗਏ। ਫਰੀਦਪੁਰ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਫਿਰਨੀ। ਸੋ ਕੋਈ ਕੰਮ ਵੀ ਜੋ ਹਲਕੇ 'ਚ ਕਿਹਾ ਮਹਿਮਾਨ ਸਿੰਘ ਹੋਰੀ ਬੈਠੇ, ਕੱਲ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਏ ਸੀਗੇ ਗੁਰਮੁਖ ਹੋਰੀ, ਇੱਕੋ ਕਿ ਜੋ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਹੋਇਆ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਜਦੋਂ ਦਾ ਮਾਨਣੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਹਲਕਾ ਸਾਂਭਿਆ ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਕਮੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਮੈਂ ਮਾਨਣੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਵੀ ਕਰਦਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਐਫਰਟ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਸਦਕਾ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗੰਨੇ ਦਾ ਭਾਅ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ 360 ਦਿੱਤਾ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਫੁੱਲ ਹੈ ਔਰ ਸਾਡੇ ਹਰਿਆਣੇ ਨਾਲੋਂ 2 ਰੁਪਏ ਵੱਧ ਹੈ। ਅੱਜ ਸਾਰਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਸਾਥ ਜੇ ਦਿੱਤਾ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਵੀ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਕਿਸਾਨਾਂ ਲਈ ਅੱਡਾ ਵੱਡਾ ਸੀਨਾ ਕੀਤਾ, ਅੱਡਾ ਵੱਡਾ ਦਿਲ ਕੀਤਾ, 400 ਕਰੋੜ ਦਾ ਭਾਰ ਖਜ਼ਾਨੇ ਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸਾ ਦਿੱਤਾ ਖਜ਼ਾਨੇ ਤੇ ਪਾਇਆ। ਏਦਾਂ ਹੀ ਮੋਦੀ ਸਾਡੇ 3 ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਲਵੇ ਔਰ ਏਦਾਂ ਹੀ ਦਿਲ ਦਿਖਾਵੇ
जो राह कैप्टन साहब ने दिखाया वो मोदी साहब ने भी दिखाना चाहिए। साढ़े किसान जड़े बैठे ने अज गुरुआ से दिल्ली में वो अपने घर वापस आ सकन। अज जो किसान शहीद हुए थे उन्होंने याद कम्यूनिटी सेंटर का माननीय साहब ने उद्घाटन किया। दौण कलां के तीन किसान शहीद हुए थे 25 लाख असी कम्यूनिटी सेंटर उत्थे भी बनाता 17.5 लाख असी इत्थे बनाया और हरेक पिंड किसानां दे जिहड़े शहीद होए ने वह किसानां दे नौं ते असी यादगार बना रहे हैं। 19 पिंड साढ़े 19 किसान शहीद होए ने सारयां दे नौं ते असी यादगारां भी बनावांगे और उन्होंने परिवारों नूं नौकरियां भी देवांगे। बहुत बहुत धन्यवाद। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की। मैं खास तौर पर महाराणी जी को एक बेनती करना चाहना कि मैं गल करनी चाहना थोड़े नाल सांझी कि बोली का जिन्ना चिर मर्जी जाइए काम सारा दिन विकास के कामों से बोली जाइए बोल सकते हैं। जिहड़ा महाराणी साहब आ ग्रिड है ना इहदे बारे मैं तुहानूं चानना पाना चाहना कि ब्लॉक समिति दीआं चोणां सी ते मैं मतापगढ़ पिंड बैठा अपने वर्करां दी गल सुन रहा सी और मतापगढ़ पिंड दे विच उन्होंने मैनूं कहा कि सानूं एक ग्रिड चाहिए। जो इधर आया एक ग्रिड इन्होंने मंग लिया तो मैं मान साहब ने फोन के उत्ते गल की महाराणी साहब गल सुन ली है महाराणी साहब गल सुन ली है तलुक रखती है और मैं मान साहब को कहा जी मैं मतापगढ़ आया ये टांगरी पार एरिया और इन्हों मगर साहब तो आँदी है लैट देवीगढ़ तो 14-15 किलोमीटर का टांगरी पार वाला एरिया लैट नहीं पूरी पहुँचनी और ये ग्रिडा भी एक ग्रिड मंगते ने टांगरी पार वाले और मैनू मान साहब कहते इत बैठा रहा मैं पहला अगे गल कर ला और उस टाइम महाराणी साहब थोड़े नाल गल की मान साहब ने कि सानू टांगरी पार एक ग्रिड चाहिए और एक 25-30 पिंडा वास्ते चाहिए और मैनू मान साहब का फिर फोन आ गया 10 मिनट के विच कि मेरी महाराणी साहब नाल गल हो गई है और काकड़ा साहब इन्होंने ग्रिड अनाउंस कर दो मतापगढ़ वालों और मतापगढ़ बनना सी लेकिन वो जमीन जी पिंड तो दूर सी और रोशनपुर तुसी बना रहे हो। सो जिहड़ा भी जदों भी हुण हल्के च जाईदा है असीं कोई गल करदे आ मान साहब नाल कि लोकां दीआं निक्कियां निक्कियां मंगां हुंदीआं उहनां बारे और उस टाइम भी मान साहब का जवाब आ जांदा कि काम हो गया तुसी मेरी महाराणी साहब नाल गल हो गई ये थोड़ा जिहड़ा काम है पास हो गया और अनाउंस कर दो। ये जज्बा काम करन दा मान साहब दा ते महाराणी प्रनीत कौर दा साडे हल्के ते जिहड़ा हत्थ है मैनूं वार वार कहना पै रिहा। मैं पिछले एक दिन मेरी बहस भी हुई तुसी सारयां ने देखिया फेसबुक ते भी कि विकास का काम चंदू माजरा साहब कहिंदे विकास नहीं होया दूजे पासे कहिंदे कि महाराणी साहब का जिहड़ा दरवाजा उह सनौर वास्ते खुलदा और सारा पैसा महाराणी साहब सनौर नूं दई जांदे ने क्यों दे रहे ने। दो गल्लां ना करो एक गल करो भी जां तां हो नहीं रहा जां फिर जे हो रहा तां स्वागत करो और तुहाडा धन्नवाद महाराणी साहब साडे उत्ते हथ रखण दा। मैं बहुत ही अदब ते सत्कार दे नाल महाराणी प्रनीत कौर जी नूं बेनती करूंगा कि थोड़े मुकाद ਹੋਂ ਥੋੜਾ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਜਿੰਦਾਬਾਦ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਇਲਾਕਾ ਦੇ ਵਾਸੀਓ ਜੋ ਕਸਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ ਹੋਏ ਹੋ ਹਰੀਮਾਨ ਜੀ ਜੋ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਦੇਖ ਰੇਖ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਮੰਨਦੀ ਹੈ ਆਰਤੀ ਪਾਂਡਵ ਜੀ और इन्हों की सारी बिजली बोर्ड की टीम जोगिंदर काकड़ा जी चीफ इंजीनियर सराओ जी अश्विनी बत्ता जी साडे बेटे रिकी मान जी रमेश लांबा जी जीत सिंह जी मीरापुर प्रहलाद सरपंच जी पसमड़े तो बाकी सारी पंचायत पंडित जी सामने बैठे हैं साडे सत्कारयोग। पिछली बारी इन्हों के काली रुके सी वो गल हर वक्त याद रहूगी। सो अज तुसी सारे इकत्र होए हो ये जिहड़ा 66 KVA का ग्रिड इत्थे असी शुरुआत कराई थी उहदा उद्घाटन होया तुहाडे 31 पिंडां नूं सहूलियत मिलेगी और इस दे नाल बिजली होएगी जिहदे नाल होर डिवेलपमेंट भी खेती तो अलावा कोई करना चाह रहा है वो हो सकती है। सो खुशी है मैनू जब विकास होए और साढ़े बच्चों का भविष्य थोड़ा बेहतर होंगे।
मैं ना कहना चाहती है कि साढ़े चार साल पहले तुसी अपने ही इलाके तो MLA तो नहीं बने, पर हरी मान जी और इन्हों की टीम ने MLA वर्गा ही काम कम करके दिता। कोई पार्ट नहीं मशहूर फोन दी और थोड़े इलाके तो CM बने, जो मर्जी औकड़ा आईया, नोटबंदी आई, GST आई और उसके बाद महामारी आई और विकास के कमां लई जिथों मर्जी पैसा आया आया। परसों जो किसान राजेवाल जी सारे आए CM नूं मिले, मैं भी बैठी सी, जो गन्ने की खेती करते हैं उन्होंने जेडे रेट सी वो तय होए, 400 तो उपर करोड़ का भार पऊगा पंजाब गवर्नमेंट के उत्ते। पर CM साहब ने कहा कि किसानों का भाव जोड़ा है ना वो साढ़े लिए कुछ नहीं, वो असी सहेंगे और सारे हिंदुस्तान के 2 रुपए वध रेट फिक्स करता। जो किसान वाली पहले दिन तो जब वो संघर्ष से बैठे अंदोलन से बैठे असेंबली ने पास किया, सुखबीर कही जाता जी अपील करो तुसी कीता की तुसी तो बैठे थी जब काले कानून लगे हैं, असी करके उन्होंने रद्द किया अपनी असेंबली च, पर ये कानून सेंटर तो होंगे उदा अंदोलन जारी रखिया। जो सहूलत असी दे सकते थी दितियां, सारे मेंबर पार्लियामेंट उस दिन तो वारी वारी जंतर मंतर के बाहर अंदोलन च असी बैठे हैं, क्योंकि इन्होंने कहा कि सियासी पार्टियां ना उन्होंने समझ च अज तक असी कर रहे हैं, पूरी पार्लियामेंट चलन नहीं दिती कि उन्होंने अपील करो। तो मैं कहना चाहती हूँ कि अज पंजाब सरकार CM दे हेठा साडी कांग्रेस पार्टी एक एक व्यक्ति पंजाब दा असी अपने किसानां दे नाल खड़े हैं और खड़े रहांगे। कैप्टन अमरिंदर सिंह जिंदाबाद, महारानी प्रदीप कौर जिंदाबाद। सो इस दे लई जो भी रियाता किसानां नूं, किसान मजदूर नूं, साडी होर जथेबंदियां कर्मचारियों दिया जो भी है, ये बहुत वड्डी गल इन्होंने पास करती नोटिफिकेशन दे राही परसों अपनी कैबिनेट दे विच। कहना मैं चाहती हाँ कि पंजाब दे लोकां दा हक, उन्हां दी सहूलतां, उन्हां दी दुख तकलीफां पूरी तरह देखिया जा रही ने। यह गल जरूर है कि कभी तकलीफ नहीं खत्म होंगी और मंगा नहीं खत्म होंगे, एक चीज ठीक करो दूजी उभर के आ जाती है, पर टाइम के नाल हौली हौली एक एक करके सब कुछ होंगे। सो अज तुम्हें मैं बधाई देती है कि 4 करोड़ की लागत 31 पिंड जो अज ग्रिड शुरू होया है, इसकी थोड़ा मुबारक होए। ये ताकत जो तुम सानू दी CM बना के उसने थोड़ी अपनी ताकत थोड़े अपने उत्ते लागत होई है, थानू वधाई होए इस ग्रेड दी। अरे सोनिहाल अश्विनी बत्ता जी, चेयरमैन साढ़े बलिहार जी, साढ़े जिला परिषद के